अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। या आज पीछे आप देख लें कि मैं बरसीन का जो है ना बीज बना रहा हूँ। बीज को सुखाया था, ये थ्रेशर मैंने लगाई है, मैं आपको दिखाता हूँ। अगू वेख्यो उस दाद पे जाने ना दाना तो कोई नहीं बेच।